तो दोस्तों पाकिस्तान का और चाइना का एक और बार मजाक बना है, क्योंकि चाइना ने अपना मिसाइल सिस्टम दिया था, एंटी मिसाइल सिस्टम, जिसमें से अगर उनके एरिया में कोई भी मिसाइल आती है तो वो दगा देगा। सेम अब यहाँ से अपने भारत से एक धोखे से ब्रह्मोस फायर हो गई थी पाकिस्तान की तरफ, जो उनके एरिया में जा गिरी, लेकिन उनका मिसाइल, कोई भी मिसाइल सिस्टम उस चीज़ ब्रह्मोस को नहीं पकड़ पाया, जिसकी वजह से चाइना और पाकिस्तान के ऊपर मजाक बहुत बना। लेकिन अब वहीं ये मुद्दा इंटरनेशनल बहुत ज़्यादा रेस किया पाकिस्तान ने, कहा कि इंडिया पे दादागिरी कर रहा है और ये सब, तभी इंडियन गवर्नमेंट के ऊपर उसने 24 करोड़ रुपए का फ़ाइन लगा दिया। लेकिन एक बात तो पता चल गई, चाइना और पाकिस्तान जितना बोलते हैं उतना है नहीं।